विद्युत आलोक देखि ग्रामवासी खुशी आनंदित। विकासशील भारत वर्ष में समस्त समान अधिकार जोगाई सरकार कूड़ कूड़ योजना कोण अनुकोण पहुंचाई देश एवं राज्यर विकासगामी करुछंती। किंतु देश स्वाधीनता हेबार 74 वर्ष पर्यंत बिना आलोक बिना विशुद्ध पानीय जल जीवन बिताउथिबा सुंदरगढ़ जिला कोयडा ब्लॉक गिड़ई ग्रामवासी आज विद्युत आलोक देखिबा परे केते खुशी रे नाची उठिछंती। सुंदरगढ़ गिड़ई गारू देखिबा एही रिपोर्ट। रतमुंडा लाइन 2 वर्ष लाइन नहीं जोड़ते करेन्ट भी नहीं आज टिके जोड़ला आज करेन्ट भी आसला और आलर टिके चुआ के पाठ पड़ लाइन आसला आम टिके चुआ के पाठ पढ़ार कथा आलर सबू चुआ पिला सबू कोस मु बादल बारिक युव समाजसेवी कोयडा ब्लॉक लोक माने बहुत खुशी अछंती देखिबा को मिलुची नाच गीत भी चली लाइन पाइबारू दीर्घ 2 वर्ष है ग्रामवासी एवं मोर खास कर प्रेस मीडिया भाई मान द्वारा होम मिनिस्टर तक कथा गला तापर जाइए लाइन टी होती आज बहुत खुशी ग्रामवासी बहुत खुशी मु धन्यवाद देवी जिला प्रशासन को एवं कोयडा प्रशासन को। सम्रामडे गिड़ी आमर 2 वर्ष होता लाइन न जोड़ी एवं आपण मैंने सार मैंने आसिले लाइन बनाईगला लाइन आज बिजुली जोड़ीगला आम गाँ लोक गाँव घर परिवार टे खुशी अच्छे टे लाइन टे अंधार बेले टे भल लगुन लाइन आसीगला टे खुशी अच्छे आम पानी आएगा पानी पे असुविधा थी लाइन नाला लाइन ना लाइन आसीगला पानी पाई सुविधा हो आम पानी बिजुली बत्ती आम कष्ट थी आज पानी सुविधा होगा बिजुली बत्ती आलो सुविधा होगा सरकार आमर टे धन्यवाद। मु श्री दिवाकर नायक मालदा ग्राम पंचायत सरपंच मु सर्वप्रथम धन्यवाद देवी आमर मीडिया भाई मान को एवं धन्यवाद देवी आमर कोयडा प्रशासन को जहाँ फल आज आम लाइन टी पाई पार्चु एवं ग्रामवासी एवं मु बहुत खुशी अच्छी पानी जलर समस्या मेन थिला लाइन कारण जहाँ फल आज लाइन टी आसी पानी जल सक्सेस हो। मु मनोज कुमार पट्टनायक मु एमजीएम मिनराल्स जियोलॉजिस्ट आमर गिड़े गाँव में आगुरी विद्युत सुविधा नथिला आ पानी भी सुविधा नथिला किंतु वर्तमान गाँ लोग ग्रामवासी सहित कथबार्ता है से बहुत खुशी अच्छा जेहेतु तांको गाँ को करेन्ट एवं ता सहित पानी सुविधा से पाई जहाँकि आगुरी से बहुत दूर पानी आणिक निज घर मेटाऊले वर्तमान आउ असुविधार सम्मुखीन से हेबे नहीं। ए हेउछि सुंदरगढ़ जिला खणी ब्लॉक मालदा पंचायत अधीनस्थ गिड़ई गाँ। एही ग्राम बसवास करते 40 आदिवासी परिवार। एही ग्राम को जीवाई हेले पथुरिया पहाड़िया रास्ता अतिक्रम करने को पड़ी था। ग्रामवासी कहवा अनुसार आज को ठीक 3 वर्ष पूर्वे ग्राम को संजोग होइथिला विद्युत आलोक किंतु दुखर विषय मात्र 6 मिनिट पाई ग्रामवासी आलोकित ग्राम को देखिबा परे सते जेमिति विद्युत आलोक ग्राम पाई होई जाइथिला सात सपन। एपटे संपृक्त ठिका संस्था एवं विद्युत विभाग निज निज उपरे दोष लदालदी हेउ हेउ बीती जाइथिला 3 वर्ष आउ सही दिन ठारू डिबिरी आलुओ भरोसा जीवन बिताई आसुथिले गिडई ग्रामर 40 आदिवासी परिवार। ग्रामवासी बारंबार प्रशासन को निजर दुख जणाई आसुथिले सुधा दुख केही शुणु नथिले। शेषरे ग्रामवासी गणमाध्यम जरियारी मुख्यमंत्री दृष्टि आकर्षण करने पर ग्रामर उन्नतीकरण मुख्यमंत्री कार्यालय जिला प्रशासन को मिलता निर्देश। डिबिरी आलोक को भरोसा करी पाठ पढ़ुवा छात्र छात्री एवं विद्युत आलोक पाठ पढ़े। पानी टपाई जंगल मध्य माइल माइल बाट जाई नालर पानी आनी पिउथबा ग्रामवासी एवं हाथ पाहांतारी पाइप जोगे पानीय जल सुविधा पाई पारिबे। ग्राम में विद्युत आलोक देखिबा परे आज ग्रामर शिशुठारू आरंभ करी वयस्क पर्यंत खुशी रे नाची उठिछंती।